अरे बहना ये मेरा है, मुझे दे। नहीं भैया मेरा है ये। एरोप्लेन टूट गया। अरे तुम रो क्यों रही हो, क्या हुआ? अरे मम्मी मम्मी भैया ने एरोप्लेन तोड़ दिया। क्या सच में एरोप्लेन तोड़ दिया? तुमने क्यों तोड़ा है एरोप्लेन? तुम्हें कितनी बार समझाऊं कि जाके पढ़ाई करो। अरे चिंता मत कर बहना, मैं तेरे लिए जादुई एरोप्लेन बनाऊंगा, बस तू वीडियो को एंड तक देखती रहे। अरे दोस्तों अब तो मुझे एरोप्लेन बनाना ही पड़ेगा, क्योंकि गलती उसकी हो या मेरी, सजा तो मुझे ही मिलती है। अब जो हो गया सो हो गया, मैं जल्दी जल्दी से इसको बना लेता हूँ। अरे दोस्तों ये होने ही वाला है। मैं फटाफट से हाथ ज्यादा चलाता हूँ और मुंह कम चलाता हूँ। अरे सुनो सुनो भैया, मैं ऑडियंस को बोला ना कि वीडियो को फटाफट से लाइक कर दे। अरे छोटी ये लोग बहुत अच्छे हैं, ये लोग बिना बोले ही लाइक एंड सब्सक्राइब कर देते हैं। ओके भैया जी, थैंक यू।